रिया, बताओ वो कौन सी चीज है जो पहले से लाल होती है और पानी पीने के बाद काली हो जाती है? सर मेहंदी। नहीं नहीं सर, कॉफी जो पहले लाल होती है और पानी पीने के बाद काली हो जाती है। गलत जवाब। रक्षित, तुम बताओ वो कौन सी चीज है जो पहले से लाल होती है और पानी पीने के बाद काली हो जाती है? बहुत आसान सर, आग। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन। लिखता हूँ पर पेन नहीं, चलता हूँ पर गाड़ी नहीं, टिक टिक करता हूँ पर घड़ी नहीं, बताओ कौन हूँ मैं? मुझे पता है इसका आंसर, लेकिन उससे पहले गाइस अगर आप लोग मेरे सच्चे फैन हो तो कमेंट में 3 बार जय श्री राम लिख कर जाना। डोंट वरी, ये लोग राम जी के सच्चे भक्त है और मुझे विश्वास है कि ये लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट में 3 बार जय श्री राम लिख कर जाएंगे। चल अब आंसर बता। आंसर है कीबोर्ड।